हेलो गाइस, जय श्री राम। कैसे हो आप सब? और ये हम सुबह सुबह, अपने बस का फ्यूल ख़त्म हो गया था तो उसको भरना पड़ेगा, इसलिए। उसके बाद ये मेरा न्यू घर देख सकते हो। यहाँ से उतर के ड्यूटी जाऊँगा, फिर ड्यूटी से घर, घर से ड्यूटी, यही ही चलता रहेगा लाइफ में। अच्छा, और उसके बाद ये लंच था, बिरयानी था।